Now here I am going to tell you the rules of changing from active to passive. What are the rules applied from changing a sentence from active to passive? Let's start first with simple present tense. This is the rule of simple present. Simple present tense, okay? See, I have written a sentence. He writes a letter. It's simple present tense. वो letter लिखता है. Letter, चिट्ठी लिखता है. ठीक है? When we will convert it into passive, then again remember the rule. This will become here and this will become here. This will come here, this will go here and this will come here. And the change will be here in this. ठीक है? A letter is written. Write, wrote, written. The third form of write is written. By him. He changes into him. She changes into her. Okay? And this is the rule of changing into passive form. Simple present tense. I am talking about simple present tense. Simple present tense mein hum kiska use karte hain? Is, are, am plus third form. Remember third form? Aur isko kya kehte hain? Past participle bhi kehte hain. Participle. ठीक है, क्या कहते हैं इसको? थर्ड फॉर्म और पास्ट पार्टिसिपल. सो दिस इज द रूल ऑफ चेंजिंग एन एक्टिव टू पैसिव इन सिंपल प्रेजेंट टेंस. इज, एम, आर प्लस थर्ड फॉर्म और पास्ट पार्टिसिपल. इज किसके साथ यूज होता है? सिंगुलर के साथ. ठीक है, आर किसके साथ यूज होता है? प्लूरल के साथ. ठीक है, और एम किसके साथ यूज होता है? आई के साथ. ठीक है, so this is the process, this is the method, this is the rule of converting a simple sentence, simple active sentence into passive sentence in simple present tense. Remember, ठीक है? He writes a letter. A letter, it's same. यहाँ से ये subject बन गया. Letter एक है, one letter. क्या use करेंगे? Is, ठीक है? Third form लगानी है. According to this rule, third form क्या है? Third form written. ठीक है, बाय एजेंट याद आ गया, बाय, एंड ही चेंजेस इनटू हिम. अ लेटर इज रिटन बाय हिम. ठीक है, अब दोनों का मीनिंग देखो. ही राइट्स अ लेटर, वह चिट्ठी लिखता है. ठीक है, अ लेटर इज रिटन बाय हिम, चिट्ठी उसके द्वारा लिखी गई. वह चिट्ठी लिखता है. ठीक है, चिट्ठी उसके द्वारा. दिस बाय मीन्स द्वारा, कोई काम किसी के द्वारा किया जाता है. ठीक है, अ लेटर इज रिटन बाय him. All right, so this is the rule of simple present tense. Now I will tell you the rule of simple past tense. ठीक है, there also a change is there, addition of third form and helping verbs. What is the rule? Again, simple past. In your syllabus, in the books, only the three simple forms are given: simple present, simple past, and simple future. ठीक है, because it is the beginning of the chapter, so the basic thing should be clear to you. All right. Now comes simple past. Again, we'll take a very simple sentence, or you can take the same sentence. We can change the sentence. She broke the glass. She broke the glass. इसको यहां, इसको यहां. ठीक है, the glass was, third form is broken by her. ठीक, rule was or were plus third form or past participle. Past participle, PP, past participle it is. ठीक है, now this is the simple past. She broke the glass. उसने glass तोड़ दिया था.
उसने ग्लास तोड़ा था. द ग्लास वॉज ब्रोकन बाय हर. नाउ शी इधर आ गया, ये इधर आ गया. हेल्पिंग वर्ब क्या लगाएंगे? वॉज, बिकॉज ग्लास क्या है? वन. अगेन हियर इट इज सेम, दिस इज यूज विद सिंगुलर एंड दिस इज यूज विद प्लूरल. ठीक है, द ग्लास वॉज, थर्ड फॉर्म ऑफ ब्रेक, ब्रोकन. ठीक है, ये सेकेंड फॉर्म है, पास्ट टेंस है. इसकी फर्स्ट फॉर्म होती है ब्रेक, ब्रेक, ब्रोक, ब्रोकन. ठीक है, थर्ड फॉर्म इज ब्रोकन. द ग्लास वॉज ब्रोकन बाय हर. शी चेंजेस इनटू हर. ठीक है, एंड द रूल इज वॉज और वर प्लस थर्ड फॉर्म और पास्ट पार्टिसिपल. सो दिस इज द रूल ऑफ सिंपल पास्ट चेंजिंग एन एक्टिव सेंटेंस इनटू पैसिव. ओके, नाउ कम्स द सिंपल फ्यूचर. सिंपल फ्यूचर इज ऑल्सो एज द नेम विच हैज बीन गिवन हियर, सिंपल. दैट इज वाई द नेम सिंपल इज हियर. सिंपल फ्यूचर, सिंपल फ्यूचर सेंटेंस. ओके, राहुल विल क्लीन द रूम. दिस इज अ सेंटेंस, राहुल विल क्लीन द रूम. ओके, नाउ ये यहां आएगा, ये यहां आ जाएगा. ठीक है, द रूम विल बी, वन थिंग इज एडेड, बी. क्लीन की थर्ड फॉर्म होती है क्लीन्ड, विल बी क्लीन्ड बाय राहुल. द रूम विल बी क्लीन्ड बाय राहुल. ठीक है, नाउ द रूल. ठीक, विल और शैल प्लस बी. ठीक है, प्लस थर्ड फॉर्म और पीपी. सो दिस इज द रूल ऑफ सिंपल फ्यूचर. विल और शैल सबको पता है फ्यूचर में यूज होता है, विल एंड शैल प्लस बी. वन थिंग इज एडेड, न्यू थिंग बी, ये वर्ब लगाएंगे बी, प्लस थर्ड फॉर्म एंड और पास्ट पार्टिसिपल. सी द सेंटेंस अगेन, इट्स द सिंपल फ्यूचर सेंटेंस. राहुल विल क्लीन द रूम. सब्जेक्ट विल बिकम ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट विल बिकम सब्जेक्ट. वेरी सिंपल, ये तो याद हो गया होगा अब तक आपको, सबको याद हो गया होगा कन्वर्ट करने में. सब्जेक्ट बिकम्स ऑब्जेक्ट, द ऑब्जेक्ट बिकम्स सब्जेक्ट. ठीक है, द रूम विल, रूम है, विल बी क्लीन्ड. द थर्ड फॉर्म ऑफ क्लीन इज क्लीन्ड. दिस इज द फर्स्ट फॉर्म प्रेजेंट टेंस, इट्स द थर्ड फॉर्म इज ईडी क्लीन्ड बाय राहुल. नेम रिमेन्स सेम, राहुल. विल और शैल प्लस बी प्लस थर्ड फॉर्म और पास्ट पार्टिसिपल. ठीक है, नाउ सी द मीनिंग. अब इनका मीनिंग देखें दोनों फॉर्म्स में कैसा होगा, एक्टिव में भी और पैसिव में भी. राहुल विल क्लीन द रूम, राहुल कमरा साफ करेगा, राहुल कमरा साफ करेगा. द रूम विल बी क्लीन्ड बाय राहुल, कमरा राहुल के द्वारा साफ किया जाएगा. दोनों का मीनिंग सेम है, राहुल कमरा साफ करेगा, कौन करेगा कमरा साफ? राहुल. ठीक है, और कमरा किसके द्वारा साफ किया जाएगा? राहुल के द्वारा. Isn't it? The meaning same in both the sentences, just the voice of the sentence while speaking is changed. आवाज बदल गई है उसको बोलने में. So this is known as the voice, this is known as the conversion from active to passive verbs. Okay, any doubt, any confusion, you can ask in the class, virtual class. All right students, okay, bye bye.